अच्छा वाला जल तो उसके हिसाब से मैगी बना के लेके चला गया कॉलेज में। तो 8 बजे उसके लिए तैयार होकर मेरे से नहीं होता 8 बजे वो उसका करके चला जाता। बोनी हम तो इधर छोटे देख, बच्चे हैं अभी। अभी फेसबुक पर रखते हैं इसको। उतारा के साथ बड़े